हाय फ्रेंड्स, इंडिया की फार्मेसी यूट्यूब चैनल में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, मैं आज बहुत ही बढ़िया क्वालिटी की ऐसी सिरप का रिव्यू बताऊंगा जो आपके कफ को चुटकी भर में बाहर निकालेगा। दोस्तों, गॉर्डिन येलेस इस सिरप का नाम है जो कि टोरेंट फार्मास्यूटिकल का बहुत ही बढ़िया क्वालिटी का प्रोडक्ट है, कॉर्डिन येलेस सिरप। तो दोस्तों, इसका डिटेल रिव्यू मैं आपको बताऊंगा, इसका कंटेंट रिव्यूज यूजेस सब बताऊंगा जो आपके लिए फ़ायदेमंद साबित होगा। दोस्तों, कॉर्डिन येलेस सिरप में लेवोसाल्बिटामॉल, एम्ब्रोक्सोल, गुआइफेनेसिन का बहुत ही बढ़िया क्वालिटी का कंपोजिशन है। ये कंपोजिशन बहुत ही हटके है जो कफ को पतला करके बाहर निकालने के लिए बहुत ही सक्षम है। लेवोसाल्बिटामॉल, गुआइफेनेसिन और एम्ब्रोक्सोल, ये जो प्रोडक्ट है यह अस्थमा, दमा या फिर चेस्ट कंजेशन हो उससे निजात पाने के लिए बहुत ही फायदेमंद है। कॉर्डिन येलेस सिरप आप इस्तेमाल करिए, इसके इस्तेमाल से चेस्ट में जमा सारा कफ बाहर निकल सकता है। जो चेस्ट कंजेशन है उससे निजात पाने के लिए बहुत ही फायदेमंद ऐसा ये टॉनिक है, कॉर्डिन येलेस सिरप। अब इसे लेने के बाद कुछ साइड इफ़ेक्ट भी हो सकते हैं। साइड इफ़ेक्ट्स में सिर चकराना या फिर हाथ पाँव का कंपन होना। हाथ पाँव का कंपन ये ज़्यादा प्रमाण में लिया तभी होता है। इसका प्रमाण अडल्ट के लिए 7.5 ml 4 बार है। कॉर्डिन येलेस सिरप शुगर फ्री है, डायबिटिक पेशेंट ले सकते हैं। अस्थमा, जहाँ पर कफ ज़्यादा जमा होता है उसे निकालने के लिए ये बहुत ही फ़ायदेमंद है। ये आपको 3 दिन लेना है। इसके साथ साथ आप एंटीबायोटिक में एमोक्सिलिन क्लोरामिक एसिड ले सकते हैं डॉक्टर की सलाह से। और जी हाँ, अगर आप कोई भी इसके कंटेंट से यानी कि तीनों कंटेंट से अगर एलर्जिक है, 3 में से कोई भी एक कंटेंट से एलर्जिक है तो ये दवा इस्तेमाल ना करिए। अगर हाथ पाँव का कंपन रोकना है तो डॉक्टर से संपर्क करना होगा। दोस्तों, कॉर्डिन येलेस सिरप चेस्ट में जमा कफ को बाहर निकलता है। ये चेस्ट कंजेशन को रोकता है। अस्थमा के पेशेंट में ज़्यादातर ये इस्तेमाल किया जाता है, या फिर रेनी सीजन में ज़्यादा क्लाइमेट क्लाउडी होता है, वहाँ पर चेस्ट कंडीशन ज़्यादा होता है। ऐसी कंडीशन में बहुत ही फ़ायदेमंद साबित हो रहा है। ये सभी मेडिकल स्टोर्स में अवेलेबल होता है। डॉक्टर की सलाह से आप इसे अवश्य लेना। कॉर्डिन येलेस सिरप आप इस्तेमाल करिए। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।